सबसे पहले मैं अपने सुधी श्रोताओं को नमन करता हूँ, जिन्हें मैं नहीं देख रहा हूँ लेकिन वे लोग मुझे सुन रहे हैं। मैं बहुत आभारी हूँ। और उसके साथ साथ ही शैलजा सिंह जी के प्रति बहुत आभार कि उन्होंने ये जो इनकी संस्था है तारांजलि फाउंडेशन, उसकी ओर से आयोजित इस कड़ी में मुझे आज मौका दिया। और इतना ही नहीं, ये संरक्षक हैं तारा सिंह जी, उनके प्रति सलाहकार हैं यशपाल सिंह जी चौहान, सुनीता सिंह जी सचिव हैं, यानी पूरा परिवार जो है तारांजलि परिवार, सबके लिए, सबके प्रति आभार। और विशेष रूप से मैं कृतज्ञता का भाव कहूँ या क्या कहूँ, अनिल मिश्र जी के प्रति, जो मेरे बहुत प्रिय हैं, जिनके प्रति मेरे मन में अगाध अनुराग है, पुत्रवत मैं उनके प्रति रखता हूँ। उन्होंने मेरा नाम सुझाव, मेरे नाम का सुझाव दिया इनको, शैलजा जी को। बड़ी बात है, सुसंस्कृत परिवार में जन्मे पले पनपे, शुभ संस्कारों से संस्कारित अनिल जी बहुत ही अच्छे, स्वयं बहुत अच्छे कवि हैं। और वैसे उससे भी बढ़िया भी, ये कहा नहीं सकता, मैं निर्णय नहीं कर पाता हूँ कि वो बड़े कवि हैं कि बड़े आदमी हैं। उनके भीतर का मानव है, उसका कद और बड़ा है। और शैलजा सिंह जी के बारे में एक बात बताऊँ तो वो खुद ही कहती हैं कि जादूगरनी हूँ मैं, जादू टोना कर दूँगी। इतना ही नहीं, ऊंचे आसमान को भी मैं बौना कर दूँगी। और उससे भी आगे कहती हैं, रेत धूल कंकड़ छू कर मैं सोना कर दूँगी। भगवान करे वो उनका जज्बा बना रहे, उनका मनोबल हमेशा ऊंचा रहे, और जैसा उनका है संकल्प है, कहना है, उसमें सफलता मिले उनको। और मैं जो कुछ भी मेरे पास है, मैं कुछ सब कई तरह की रचनाएं हैं, उनमें से थोड़ा थोड़ा करके वानगी के रूप में मैं रख रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि वो जो सर्वव्यापी है ईश्वर, जिसकी कृपा से पूरा संसार चल रहा है, ये संरचना उसकी अद्भुत है, वहीं से मैं शुरू कर रहा हूँ। उसी से केवल कहते हुए कि ज़मीं भी तू ही है, तू ही आसमां है, तू ही है कि जिससे कायम जहां है। तू पानी है, पत्थर है, तू ही हवा है, यही सच है तुमसे ही रव है, रवा है। महकती हुई इन फिजाओं में तू है, दशाओं में तू है, दिशाओं में तू है। तुम्ही से ही तहरीर है ज़िंदगी की, तुम्ही से ही तस्वीर है ज़िंदगी की। मोहब्बत भी तू है, अदावत भी तू है, बनावट भी तू है, बनावट भी तू है। तुम्हारी बदौलत किस्से कहानी, ये बचपन बुढ़ापा हो चाहे जवानी। तुम्ही से ही रिश्तों की पाकीज़गी है, सुबह की हवाओं की तू ताजगी है। अंधेरे में तू है, उजाले में तू है, हर एक चर्च मस्जिद शिवाले में तू है। कि फूलों की हंसती खुशी में भी तू है, तू ही इनकी खुशबू, तू ही आबरू है। ज़माने का बदलाव ठहराव तुमसे, न अलगाव तुमसे, न बिलगाव तुमसे। नदी नाले पर्वत समंदर है तुमसे, छिपे रत्न जो इनके अंदर है तुमसे। वे कमदर्फ हैं ढूंढते तू कहाँ है, नहीं ठौर कोई, नहीं तू जहाँ है। पर किसी ने न देखा, किसी ने न जाना, कहाँ पर है तू और तेरा ठिकाना। हकीकत है क्या इसको सब जानते हैं, बस ये ज़र्रे ज़र्रे में रब जानते हैं। चहकती हुई ज़िंदगी में भी तू है, चहकती हुई ज़िंदगी में भी तू है, हर एक आँख की रोशनी में भी तू है। सभी में बसा सबके ही रूबरू है, जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है, जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है। और तुम्हारी देन है, तमाम जो चीज़ें देखते हैं सब कुछ तुम्हारा बनाया हुआ है। एक बड़ी नायाब चीज़ तुमने दी है मालिक,
जिसका नाम है मोहब्बत। बड़ी नायाब चीज़ दी है हमें कुदरत ने, बड़ी नायाब चीज़ दी है हमें कुदरत ने, दिल की गहराई में ही इसे बसाया जाए। है ये अनमोल रतन नाम मोहब्बत जिसका, उसे भी क्यों न मोहब्बत से निभाया जाए। ज़मीं है एक जिस पर रहने वाले लोग सभी, गौर से देखें तो इस ज़मीं के ही बेटे हैं। दरख्त जंगलों के ये पहाड़ दरिया सब, माँ के दामन की छां खड़े पड़े लेटे हैं। धूप सबके लिए होती है, धूप सबके लिए होती है, ये हवाएं भी सभी के वास्ते हर वक्त बहती रहती हैं। पराया इस धरा पर कोई नहीं मेरे लिए, धरती माता हमेशा हर किसी से कहती हैं। चमन के फूल बांट कर नहीं देते खुशबू, चमन के फूल बांट कर नहीं देते खुशबू, सुगंध हंस के हमेशा लुटाते रहते हैं। उन तलक पहुंच न पाने की कलक जीते हुए तमाम लोग दूर से लुभाते रहते हैं। चैन से सोचें सारी बातें जहन में रखकर, तो निगाहें भी अपने आप ही खुल जाएंगी। पड़ी हुई जो परतें गर्द की धरातल पर, मिलेगी रोशनी बहाव में धुल जाए। ज़मीन से जोड़ के अपने को जरा देखो तो, ज़मीन से जोड़ के अपने को जरा देखो तो, सभी लोगों से अनायास ही जुड़ जाओगे। मिलेगा प्यार सुकून चैन का ऐसा तोहफा, लाख चाहे कोई पर नहीं बिछुड़ पाओगे। यही इंसानियत है, प्यार इसे ही कहते, यही इंसानियत है, प्यार इसे ही कहते। ज़िंदगी की यही तो सबसे बड़ी दौलत है। और ये भी सच है कि आज इस हसीन दुनिया का वजूद बरकरार इसी की बदौलत है। किसी बाज़ार में बिकते हुए देखी न गई, किसी बाज़ार में बिकते हुए देखी न गई, किसी दुकान पर तहज़ीब या तमीज़ कहीं, वो तो दिल से निकल के दिल में उतर जाती है। यारो नायाब मोहब्बत सी कोई चीज़ नहीं, यारो नायाब मोहब्बत सी कोई चीज़ नहीं। इस क्रम में एक बात मैं और कहना चाहूँगा उन लोगों से जो बहुत कट्टरपंथी हैं, फ़िरकाप्रस्त हैं, उनकी अपनी सोच है, मेरी अपनी सोच है कि ज़रूरी है नहीं हिंदू या मुसलमान होना, ज़रूरी है नहीं हिंदू या मुसलमान होना, ज़रूरी है बहुत इस दौर में इंसान होना। होना मुश्किल बहुत भले ही बहुत मुश्किल हो, होना मुश्किल बहुत भले ही बहुत मुश्किल हो, बहुत आसान नहीं है बहुत आसान होना। जहाँ एहसास मोहब्बत का अपनेपन का हो, जहाँ एहसास मोहब्बत का अपनेपन का हो, लगे अच्छा बहुत ऐसों के दरमियाँ होना। और छुपा के रखने वाली बात छुपाए रखिए, नहीं अच्छा है ऐसी बात का आया होना। उसकी खुशकिस्मती अब इससे बड़ी क्या होगी, उसकी खुशकिस्मती इससे बड़ी क्या होगी, नसीब हो जिसे आशिक का गरेबां होना। और कांप जाती है रूह नाम से जिसके यारब, कांप जाती है रूह नाम से जिसके यारब, क्या कहूँ कैसा लगे उसका मेहरबान होना, क्या कहूँ कैसा लगे उसका मेहरबान होना। और रहनुमाई का हुनर है न रहम है जिनमें, रहनुमाई का हुनर है न रहम है जिनमें, नहीं कबूल है ऐसों का रहनुमा होना, नहीं कबूल है ऐसों का रहनुमा होना। यहाँ एक बात मैं और बता दूँ कि मुझे एक चीज़ की बहुत प्रसन्नता ये है, जैसा शैलजा जी ने बताया है कि इस क्रम में
इस चैनल से मेरे बहुत प्रिय कवि हैं माहेश्वर तिवारी जी, मेरे प्रिय भाई बुद्धिनाथ मिश्र जी, डॉक्टर कुंवर बेचैन जी, बाल स्वरूप राही जी, ये लोग भी अपनी प्रस्तुतियाँ दे चुके हैं और मेरा सौभाग्य है कि मैं इन लोगों के साथ भी मंच पर काव्य पाठ कर चुका हूँ। मैं अपने उन बंधुओं को भी नमन करता हूँ और आगे सुने इस क्रम में थोड़ा सा आगे बढ़ें। एक बात बचपन से सुनते आए हैं कि ये शरीर 5 तत्वों से बना है, ठीक है। एक वक्त आया, उम्र के एक पड़ाव पर पहुंचने पर एहसास हुआ कि हाँ यार, ये सही है, बिल्कुल है। और जो एहसास हुआ उसे सुने आप कि चिंतन में सपने साधों के जब बसते, चिंतन में सपने साधों के जब बसते, तब नैनों में आकाश समा जाता है। अनगिन नक्षत्रों के आंगन में हंसता मुझ में आकर विश्वास समा जाता है। फिर अनायासी बिखरेपन से हटकर अपने में ही एकदम सिमट जाता हूँ। तब जाने कैसा लगने लगता है जब अपनी बाहों में स्वयं लिपट जाता हूँ। संकल्प परिधि में लेकर बहुत प्यार से, इंगित से छूकर चाह सिखा जाता है। लगता जैसे अनचीन्हा बनकर अपना कोई अनदेखी राह दिखा जाता है। वह कौन अजानी सत्ता बरबस आकर है समा गई मुझ में, बनकर अभिलाषा लिखने को कहती है, कैसे लिख डालूं बंधन में जकड़े जीवन की परिभाषा। फिर भी पन्ने अतीत के लगी बाँचने आँखें, तस्वीर उभरने लगी नेह से भरकर। फिर एक एक को पढ़ता जाता मन से, किस किस को कैसे रखूं जतन से धरकर। परिवेश अलग लेकिन सबके सब परिचित, कुछ तो ऐसे जो अपने जैसा माने, कोई न अपरिचित लगा आदि से अब तक, सभी तो हैं जैसे जाने पहचाने। घर गांव खेत खरिहान नदी झरने तक, घर गांव खेत खरिहान नदी झरने तक, यादों की परत उघरते मन हर्षाता। लगता जैसे कोई स्नेह से छू कर मंदिर की पूजा सा पवित्र कर जाता। इन सब में जीकर, घर गांव खेत खरिहान जो है, घर गांव खेत खरिहान नदी झरने, इन सब में जीकर जितना सुख था पाया। इन सब की अपनी अपनी अलग कहानी। धरती की माटी से ऊंचे अंबर तक थी हवा, कहीं पर आग कहीं पर पानी, थी हवा कहीं पर आग कहीं पर पानी। और मैंने अलग अलग ढंग से अलग अलग विषयों पर जो कुछ लिखा है, उस क्रम में मैं बताऊं, एक मेरी लंबी कविता है, एक लंबा गीत ही समझिए, जो छोटी पुस्तिका के रूप में प्रकाशित है। नारी का आत्मकथ्य है। नारी क्या है, किस तरह से हमारे यहाँ की मान्यता रही है कि यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। उसके तो कुछ बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा सुनाएंगे आपको। कहती कि मैं नारी हूँ, इस महिमा मंडित सृष्टि साधना की छवि सबसे प्यारी हूँ, अभिमान मुझे मैं नारी हूँ। अभिमान क्यों है? माँ की ममता से भरी हुई मैं अतुलनीय अभिनंदनीय, मैं सहज स्नेह की राशि सदृश अनुराग राग से वंदनीय, जीवन संगिनी बन सतत प्यार का साथ निभाती आई हूँ। तनया हूँ मैं पूरे समाज की, मोह भरी परछाई हूँ मैं, क्षमा दया करुणा की पावन हरी भरी पुरवाली हूँ। अभिमान मुझसे ही घर की शोभा है, मेरे बिन भवन अंधेरा है। जिस घर में मेरा वास नहीं, वह भूत का डेरा है। कुटिया हो चाहे शीश महल, सबकी गति एक समान लगे जी के धागे में। वह जाति धर्म मजहब से भी मजबूत,
प्रेम का नाता है, इसके नाते ही शहंशाह भाई बन धर्म निभाता है। मैं लोक लाज ढोने वाली दुल्हनियों की असवारी हूँ। कुछ पौराणिक विभूतियाँ हैं जिनका उल्लेख किया है। पति का अपमान देखते हुई मैं क्षण भर में अंगार हुई, विध्वंस कर दिया यज्ञ पिता का और स्वयं भी छार हुई। जन्मी तो उनके ही निमित्त मैं कठिन तपस्या लीन हुई, बन गई अपर्णा पानी की खातिर पानी में मीन हुई। मैं महायज्ञ की हवि हूँ, आहुति हूँ, अगियारी हूँ, अभिमान मुझे मैं नारी हूँ। रचकर प्रपंच विद्वानों ने छल से ही मुझे हराया था। रचकर प्रपंच विद्वानों ने छल से ही मुझे हराया था। ऐसा करके उन लोगों ने जाने कैसा सुख पाया था। वह बीती बात न जाने क्यों भीतर ही भीतर साल रही। हर विद्युत्तमा आज भी ऐसी ही पीड़ाएं पाल रही। कवि कालिदास की काव्य कला की मैं ही सिरजनहारी हूँ, अभिमान मुझे मैं नारी हूँ। ये आगे फिर देखें, मैं विनय पत्रिका हूँ, कवितावली दोहावली गीतावली हूँ, श्री रामचरित मानस की मर्यादा हूँ, मैं रत्नावली हूँ। शब्दों से छू तुलसी को तुलसी दलसा पावन बना दिया। जलती अभिलाषाओं के भावों को भी सावन बना दिया। मन की श्रद्धा निष्ठा की मैं करती रहती रखवाली हूँ, अभिमान मुझे मैं नारी हूँ। इस तरह से लंबा है क्रम इसका, इतना सा रहा। और एक बात मैं इसके बाद बताऊं कि एक बार मुझे बच्चों के बीच में जाना पड़ा। एक विद्यालय में रंग बिरंगे परिधान में बच्चे थे। देखकर अपने बचपन की याद आ गई, बड़ा अजीब सा लगा। फिर वहीं मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी, और वो कि हरी भरी फुलवारी बड़ी सुहानी लगती है, और कली कली से सौरी कोई रानी लगती है। इसके सारे फूल हमारे मन को भाते हैं, मन को भाते सबके ही प्राण भाते हैं। फुलवारी में जाना कितना अच्छा लगता है, फुलवारी में जाना कितना अच्छा लगता है, फूलों से बतियाना कितना अच्छा लगता है। विनती मेरी कहीं न जाए भूल बना देना, ईश्वर मुझको फुलवारी का फूल बना देना। ईश्वर मुझको फुलवारी का फूल बना देगा। और इसी क्रम में फिर वो अपना बचपन याद आने लगा, और फिर जो तड़पन हुई कि बहारों के उपवन बहुत याद आए, बहारों के उपवन बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आए। बचपन से ही कह रहे हैं कि मेरी आँख की रोशनी प्यार तुम हो, यही सच है जीने का आधार तुम हो। तुम्हें प्यार सा मैंने जितना जिया है, मेरे पास जो है उसी ने दिया है। मुझे आज भी याद है सारी बातें, बेहसते हुए दिन की लगती सी रातें। मेरी साथ बढ़कर सयानी हुई है, वही मेरे सुख की निशानी हुई है। अनायास ठनगन बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आए। अब देखिए क्या क्या बात याद आती है। वो उपटन की मालिश से चिकना बनाना, नज़र लग न जाए डिठौना लगाना, जो कपड़े पहनाकर सजाए संवारे, कभी गोद में लेके चूमे दुगारे, भरे स्नेह ममता का आंचल बढ़ाना, बहुत प्यार से थपकियाँ दे सुलाना, कभी लोरियों की मधुर धुन सुनाना, जिसे सुनते ही नींद में डूब जाना। वही दिल की धड़कन बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन में बहुत याद आए। बहुत याद आते हैं बाहों के झूले, मधुर स्वप्न जैसे भुलाए न भूले। वो कागज़ की नैया, वे लकड़ी के घोड़े, कोई बांधे तो कोई उनको छोड़े। थे कितने सुहाने, कहाँ हैं वे रंगीन सुंदर खिलौने, भरने धूल माटी के मोहक घरौने। चहकती हुई उम्र अखमुद्दों खेले, कहाँ खो गए दिन न थे जो अकेले। वो सपनों का दर्पण बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आए। जो घुमरी खिलाती थी बाहें पसारे, हाथ फैला के घूमते थे। जो घुमरी खिलाती थी बाहें पसारे, कभी हाथ में हाथ बांधे दुआरे। कभी इतना पानी कभी घुघुरानी, तो परियों की कहानी सुनाती थी नानी। थे कितने सुहाने वे त्योहार मेले, जो खुशहाल बचपन हंसे खाए खेले। कहाँ खो गया हाय रे धन हमारा, कोई ला के दे जाए बचपन हमारा। वे बीते हुए क्षण
बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आए। कभी प्यार से रूठ जाना मचलना, उधर छोटी गुड़िया का गिरना संभलना, बहुत याद आती कमोरी मथानी, वो लैनू का लोना, वो ममता की बानी। कभी दौड़ना और चिड़िया उड़ाना, कभी जाके माँ के गले झूल जाना, वो किलकारियों से भरी जिंदगानी, जो दादी की गोदी में सुनती कहानी। भरा पूरा आंगन बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आएगा। वो रिमझिम बरसती घटाओं का पानी, वो रिमझिम बरसती घटाओं का पानी, उम्र भीजती लगती कितनी सुहानी। कभी जाके बरखा में झरना नहाना, बड़े डांट घर पर बहाना बनाना, जो झूले पर बैठी मधुर गीत गाती, बुआ चाची बहनें सभी गुनगुनाती। नई माटी ले आके जरई उगाना, गदोरी पर रसच के मेहंदी लगाना। सुहाना वो सावन बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आए, तुम्हें देख बचपन बहुत याद आए। और इस क्रम में कुछ गीत भी सुनने, हिंदी के गीत जो मैंने कोशिश की। दरअसल कभी कभी ऐसी बात आ जाती है कि न चाहते हुए भी उसका जवाब देना पड़ता है। मैं सुबह टहलने निकलता हूँ, चलता हूँ, बहुत पैदल चलता हूँ, 4-5 किलोमीटर रोज चलता हूँ। एक सज्जन पूछ बैठे, आप बहुत चलते हैं, बहुत पैदल चलते हैं? मैंने कहा भैया पैदल नहीं चलता हूँ, पाँव आपके दुखते हैं। क्या बात है? उन्होंने कहा क्यों चलते हैं? उस क्यों का जवाब दिया है। चलना है इसीलिए लगातार चलता हूँ, चलना है इसीलिए लगातार चलता हूँ, अभी और चलना है, अभी और चलना है। कंकड़ियाँ राहों की पाँव में गड़ती हैं, कंकड़ियाँ राहों की पाँव में गड़ती हैं, टेढ़ी मेढ़ी राहें बेतरह पकड़ती हैं। आगे से चलने का ढंग ही बदलना है, अभी और चलना है। बह रही नदी थी जो जमकर पथराई है, बह रही नदी थी जो जमकर पथराई है, पता नहीं चलता है कितनी गहराई है। नदियाँ फिर गति पाए, बर्फ को पिघलना है, अभी और चलना है। ये कैसी साजिश है, ये कैसा खेला है, ये कैसी साजिश है, ये कैसा खेला है, प्रश्न पूछता अपने लोगों का रेला है। जैसे भी हो कोई रास्ता निकलना है, अभी और चलना है, अभी और चलना है, अभी और चलना है। एक दूसरे ढंग का गीत सुने। छोटे से दिन बड़े हुए, छोटे से दिन बड़े हुए, अपने पैरों खड़े हुए, छोटे से दिन बड़े हुए। फूले गुलमोहर ने जाने क्या धीरे से कहा अमलताज से, आंखों ने शंकाएं आजनी डर लगने लगा आसपास से। जीते जाते कितनी मजबूरी, आधे तन तक गड़े हुए, छोटे से दिन बड़े हुए। जाने पहचाने पथ में भी हम लम्हों की तरह लगे बीतने, जाने पहचाने पथ में भी हम लम्हों की तरह लगे बीतने। प्रश्नों के घेरे में घेर दिया सगे वर्तमान को अतीत ने, उत्तर के लिए ओढ़ आसरे सन्नाटे से जड़े हुए, छोटे से दिन बड़े हुए। अपरिचित गुनाहों के बोझ लिए कांधे दिन रात सुबह शाम के, अपरिचित गुनाहों के बोझ लिए कांधे दिन रात सुबह शाम के। ढोते हैं यायावर लगातार भार, कभी शीत कभी घाम के। खाली जेबों में भर कर वादे जहाँ के तहाँ पड़े हुए, छोटे से दिन बड़े हुए, अपने पैरों खड़े हुए। और एक गीत जीवन की बहुत ही कोमल क्षणों का, उसमें एक दर्द भी है, स्नेह भी है, प्यार भी है, एक तड़पन भी है।
बिन सारे पिछवाड़े बोल गई मैना, बिन सारे पिछवाड़े बोल गई मैना, बोली में जाने क्या घोल गई मैना, बिन सारे पिछवाड़े। कच्चे धागे जैसी टूट गई निदिया, कच्चे धागे जैसी टूट गई निदिया, पलकों की द्वार टंगे सपने ने चूम ली माथे की बिंदिया, माथे की बिंदिया। अधजल गगरी जैसे, अधजल गगरी जैसे छलक गए नैना, बिन सारे पिछवाड़े बोल गई मैना, बिन सारे पिछवाड़े। बिन कारण दहरी से रूठ गया अंगना, बिन कारण दहरी से रूठ गया अंगना, जिया डरे अपने ही हाथ की कलाई से, खनके ना कंगना, खनके ना कंगना, बरबस ही बैरी ना बन जाए बैना, बिन सारे पिछवाड़े बोल गई मैना, बिन सारे पिछवाड़े। क्षण कैसे ललछाही घड़ियों तक काटें, क्षण कैसे ललछाही घड़ियों तक काटें, नरम नरम अंगों पर कढ़े हुए फूलों की उपट गई साटें, उपट गई साटें। नाहक ही चिटक गया, नाहक ही चिटक गया आले का ऐना, बिन सारे पिछवाड़े बोल गई मैना, बोरी में जाने क्या घोल गई मैना, बिन सारे पिछवाड़े बोल गई मैना, बिन सारे पिछवाड़े। और आगे मैं एक बात आपसे बता दूं, गंगा मेरी आराध्या है और गंगा को मैंने ही नहीं, भारतीय जनमानस ने माँ की तरह पूजा है। गंगा क्या है, मैंने जितना महसूस किया है, जाना है, समझा है, उसे कहने की कोशिश की है। सुने ये गीत। मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा, पूजा है धर्म, दीन है ईमान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा, यह है परंपरा, यही संस्कृति है देश की, विश्वास आस्था भरी बेटी नगेश की, महिमा समा गई है इसी में अशेष की, दुख हारिनी विनाशिनी अनगिन कलेश की, सच मानिए सारे सुखों की खान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा। इस देश के इतिहास की तहरीर यही है, इस देश के इतिहास की तहरीर यही है, धर्मावलंबियों की जागीर यही है, लाखों की रोजी रोटी की तस्वीर यही है, कितनों के माथे की लिखी तकदीर यही है, भारत की धराधाम का सम्मान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा। श्रद्धा यही, पूजा यही, आराधना यही, संकल्प से जुड़ी पवित्र साधना यही, इतिहास और भूगोल है विज्ञान भी यही, जो लीन हुए उनके लिए ज्ञान भी यही, गीता रामायण बाइबिल कुरान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा। ये धार बह रही है भगीरथ की निशानी, बह बह के कह रही है ये तीरथ की कहानी, देती है मुक्ति जिंदगी भी बांट रही है, पापों की खाइयों को रोज पाट रही है,
विधि का लिखा पवित्रतम विधान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा। ऐसी गंगा है, इसलिए एक अनुरोध किया है सर्वसाधारण से, सबसे, पूरी मानवता से कि दूषित न करे कोई ये अमृत की धार है, ममता भरी धरती के गले का श्रृंगार है। आदर्श प्रवाहित है कि पावन विचार है, हर लहर में लिखा पवित्र माँ का प्यार है। अपने में ही संपूर्ण हिंदुस्तान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा। पूजा है धर्म, दीन है ईमान है गंगा, मर्यादा है इस देश की, पहचान है गंगा। और इसके बाद मैं अपने उस रूप में आ रहा हूँ जिसके लिए मैं जाना जाता हूँ। मैं अपनी बोली में भी लिखता हूँ, जो बोली मैंने घर आंगन में माँ के दूध के साथ सीखी है, उसमें भोजपुरी में। ये भोजपुरी मात्र एक बोली या भाषा नहीं है, मेरा मानना है कि ये अपने में एक संस्कृति है। और केवल भोजपुरी ही नहीं, हर भाषा अपने में एक संस्कृति है। वहाँ का रहन सहन, वहाँ का खान पान, वहाँ की जैसी जलवायु है उसके हिसाब से होता है। तो ये हमारे यहाँ जो कुछ है, मैंने उसे एक गीत में पिरोने की कोशिश की है कि क्या है भोजपुरी का स्वरूप, क्या है यहाँ की संस्कृति, क्या है। आप देखें पवना बेनिया डोलावे, पवना बेनिया डोलावे, बदरा रस बरसावे, गावे झूम झूम मनवा, सिवनवा में नाचे, निरखी निरखी दर्पणवा में, पवना बेनिया डोलावे। बिन सहरे जत सार गीत के, बोल करे ज करो वे। जत सार गीत कितने लोग जानते नहीं होंगे, क्या धुन उसकी है। जौने बाले सीखियो ना उपजे, भंवर हो ना गुजरे हो राम। रामा तौने बनवा बाबा मोर बियहल, खबरियो ना लिहल भो राम। भिन सहरे जत सार गीत के, बोल करेज करोवे। जैसे केहू पैठ के भीतर लगे ही अरवा टोवे, माटी सगुन जगावे, भरे नेह दुलरावे। पावे सुखवा जो गवले परनवा में नाचे, निरखी निरखी दर्पणवा में, पवना बेनिया डुलावे। बिहने भुइयाँ उतर किरियाँ, अचरा लगे पसारे। बिहने भुइयाँ उतर किरनियाँ, अचरा लगे पसारे। तने उमिर के ताना बाना, जिन गानी पुचकारे। सगरो बसरे अजुरिया, कतों रहे न अनहरिया। रेंगे लागेला असरवा, अंगनवा में नाचे, निरखी निरखी दर्पणवा में। गहबर पियरी पहिर खेत में, खड़ी फसल गदराइल। गहबर पियरी पहिर खेत में, खड़ी फसल गदराइल। सब ही के मन टटकी टटकी, साध लगे अखवाइल। कैसन सपना सजोएं, कितनी मनिया पिरोएं। झांकी झांकी रहें अपने अयनवा में नाचे, निरखी निरखी दर्पणवा में, पवना बेनिया डुलावे। पाखे के खूंटा में बैठल गावे सोन चिड़ैया। पाखे के खूंटा में बैठल गावे सोन चिड़ैया।
घुटुरन ढुरकत देखी बकैया भर जाले अंगनैया संझा कहानी कढ़ावे रतिया लोरी सुनावे ममता निदिया बुलावे नयनवा में नाचे निरखी निरखी दर्पणवा में पवना बेनिया डुलावे पवना बेनिया डुलावे पवना बेनिया डुलावे। और ये हमारे यहाँ की भोर कैसी होती है, थोड़ा सा उसका वर्णन है, सुने कि भोर भइल डारी डारी चिरई चुंगुर कै सोर भइल भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल। चले लगर डहर बड़े बिन सहरे डहर बड़े बिन सहरे अनिया सय गोड़ पड़ल बिछ लहरे गोड़ पड़ल बिछे लहरे कहवा से के आके बरबस मन बहका के बिना कसूर धई के कलाई मिमोर गइल भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल। रोज के क्रम का हो कि संझा डा ज्योति कलश दर्पण के परछाई सपना के दर्पण के परछाई दर्पण के परछाई कस कैले रतिया के गलबाही रतिया के गलबाही खिड़की से झांक झांक पोर पोर पीर टाँक खिड़की से झांक झांक पोर पोर पीर टाँक डणवारी पर चढ़ के छीट के अजोर गइल भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल। नेह छोह के बिरवा फूल गयल नेह छोह के बिरवा फूल गयल तन कै में सगरी दुख भूल गयल अब न अनचिन्हार लगे कतौ ना अन्हार लगे दिखते देखत टहनी टहनी झकझोर गइल भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल जागा हे भैया भोर भइल भोर भइल भोर भइल। और उस भोर में कि बड़े भोरे चिड़ैया बोले कि बोलिया मीठी लगे बड़े भोरे चिड़ैया बोले बोले हो बड़े भोरे चिड़ैया बोले कि बोलिया मीठी लगे दुअरे पर निबिया की डारी दुअरे पर निबिया की डारी राग भुरहरी अति सुखकारी राग भुरहरी अति सुखकारी धीरे धीरे मिसरिया घोले कि बोलिया मीठी लगे धीरे धीरे मिसरिया घोले घोले हो बड़े भोरे चिड़ैया बोले कि बोलिया मीठी लगे। पंछी मंगल गीत सुनावे पंछी मंगल गीत सुनावे गीत सुना के सभे जगावे गीत सुना के सभे जगावे सुनी लागे डहरिया डोले कि बोलिया मीठी लगे सुनी लागे डहरिया डोले डोले हो बड़े भोरे चिड़ैया बोले कि बोलिया मीठी लगे रात ओराइल भाभिन सहरा रात ओराइल भाभिन सहरा उठे लगल निदिया के पहरा उठे लगल निदिया के पहरा केहू पूर्वी केवड़िया खोले कि बोलिया मीठी लगे केहू पूर्वी केवड़िया खोले खोले हो बड़े भोरे
चिड़ैया बोले कि बोलिया मीठी लगे, बड़ी मीठी लगे, बड़ी मीठी लगे। और ये चिड़िया का बोलना कैसा कैसे होता है, कैसे कई क्षण आते हैं। जैसे कौवा बोलता है, कौवा की बोली बड़ी कर्कश होती है, लेकिन कुछ क्षण होते हैं बहुत अच्छी लगती है। अगर मुंडेर पर कागा बोलता है तो ऐसा कोई आने वाला है, ये लोक मान्यता है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, ये हमारे यहाँ लोक में मान्यता है कि अगर मुंडेर पर कौवा बोला है तो कोई आएगा। तो मुंडेरवा कागा काहे बोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले रे, काहे बोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले। का जानी के आवे वाला, का जानी के आवे वाला, तनिको मरम न खोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले। करकस बोलिया अस मने भावे, करकस बोलिया अस मन भावे, जानी कवन रस घोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले, मुंडेरवा कागा। आगी गिर गिर जाय अंगनवा, ये लोक में मान्यता है कि आग लेकर जा रहे हैं, अगर आंगन में गिर जाए तो कोई जरूर आएगा मेहमान। आगी गिर गिर जाय अंगनवा, मनवा रही रही डोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले, मुंडेरवा। पुल के पलक नयनवा फरके, पुल के पलक नयनवा फरके, कौनो सुख अनमोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले। हनी हनी ओरहन मारे सधिया, हनी हनी ओरहन मारे सधिया, तिरिन तिरिन तन तोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले रे, काहे बोले, काहे बोले रे, काहे बोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले, मुंडेरवा कागा काहे बोले। और एक गीत और सुने जिसमें वो कुछ, जैसे वो लोग कहते हैं कि बहुत कठिन है, कठिन नहीं, अब तो बहुत सहज ढंग से बन गया, लेकिन उसमें कई जगह शब्दों की जो बुनावट है कैसे आई है, सब अपने आप आती गई, कोई प्रयास नहीं किया है। और उसने सब कुछ करने का प्रयास किया, जैसे बन गया है जो कुछ है। आप सुने कि झुरुर झुरुर डोले बयार एही अंगना, बान्हल अचरवा फहरे परे। झुरुर झुरुर डोले बयार एही अंगना, बान्हल अचरवा फहरे परे। डारी डारी जिंदगी के डोले सपनवा, पात पात बिरमैला मुरहा परनवा, मोहिया के इतनी पसार एही अंगना, पारल कजरवा बहरी परे। झुरुर झुरुर डोले बयार एही अंगना, बान्हल अचरवा फहरी परे। अखिया के कोरे बसी संवरैया, अखिया के कोरे बसी संवरैया, लदरी बदरी ओनई गजिन अमरैया, लुपुर झुपुर झूले बहार एही अंगना, भुइयाँ बदरवा उतरी परे। झुरुर झुरुर डोले बयार एही अंगना, बान्हल अचरवा फहरी परे। आन कोई अनतै बंसुरिया बजावे,
आन कोई अनतय बसुरिया बजावे, निरफुल भोर हरी नियर रगियावे, झनन झनन मन के सितार एही अंगना, रस के सगर लहरी परे, झुरुर झुरुर डोले बयार एही अंगना, वानल अचरवा फहरी परे, कुह के जिनगिया करे बर जोरी, रही रही के मारे उमिर टिटको, ठुमक ठुमक नाचे सिंगार एही अंगना, ठुमक ठुमक नाचे सिंगार एही अंगना, आलर जियरवा सिहरे परे, बोले बजार एही अंगना, पौड़े चनरमा पोखरिया के पनिया, पौड़े चनरमा पोखरिया के पनिया, लहरिन के बिचवा लजाइल किरनिया, लहरिन के बिचवा लजाइल किरनिया, हलर हलर होला जुआर एही अंगना, छुअते करर पौना बजावेला सनई के घुघुना, पौना बजावेला सनई के घुघुना, जुनुन जुनुन सुन के भयल जिया दुगुना, जुनुन जुनुन सुन के भयल जिया दुगुना, डुगुर डुगुर डोले दुलार एही अंगना, डुगुर डुगुर डोले दुलार एही अंगना, सुघर असरवा टहरी परे, झुरुर झुरुर डोले बयार एही अंगना, बानल अचरवा फहरी परे। और मैंने कुछ अलग ढंग के गीत, संस्कार गीत लिखे हैं। मुझे एक विवाह का गीत सुनाना चाह रहा हूँ। बाप बेटी का संवाद है। बेटी कहती है, बाप उत्तर देता है। छोटा सा गीत है, सुने। अमवा लग गई है बाबा बारी बगीचा, निबिया लगई का द्वार। मैं एक बात बता दूँ यहाँ, विशेष रूप से मुझे बहुत, मेरे मन में एक साध थी, काश मुझे लोकगीतों की भाषा मिल जाती। नहीं मिल पाई। कारण क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन वो लोकगीतों की बात, लोकगीतों में जो सहजता, सरलता, बिल्कुल कहीं वो कोई बनावट नहीं, कोई बनावट नहीं। इस गीत को सुनकर मेरे पूज्य गुरुदेव आचार्य पंडित विद्यानिवास मिश्र जी आँख उनकी डबडबा गए और उन्होंने कहा कि बेटा तुम चाह रहे तो मिल गया। इस गीत को अगर कहीं फेंक दो, को न बताया जाए तो लोग कहेंगे पारंपरिक गीत है। मैंने कहा बस मैं यही चाहता था, आपका आशीर्वाद मिला। सुने। अमवा लगई है बाबा बारी बगीचा, निबिया लगई का द्वार, पिपरा लगई है बाबा पोखरा के भीटवा, गोइंडे लगई है बसवार। अमवा सयान होई फरी है ये बाबा, निबिया देही जूड़ छां, और पिपरा के डरिया पर पड़ी हैं झलुआ, बसवा बीरनवा के बाँ। बाबा उत्तर क्या देते हैं कि अमवा लगई बे बेटी बारी बगीचा, निबिया लगई बे दुआर। अमवा लगई बे बेटी बारी बगीचा, निबिया लगई बे दुआर, पिपरा लगई बे बेटी पोखरा के भीटवा, नाही लगई बे बसवार। तुम घबराती क्यों? तो कह दिए कि काहे न बसवा लगई बाए बाबा, बसवा सगुनवा के खान। काहे न बसवा लगई बाए बाबा, बसवा सगुनवा के खान। सुपली मौनिया से ओडिचा चंगेलिया,
सब ही जे करेला बखान। तब बाबा उत्तर क्या देते हैं तुम्हें, क्यों नहीं लगाएंगे कि बसवा से ए बेटी डोलवा फनाला होई जाला घर सुनसान। बसवा से ए बेटी डोलवा फनाला होई जाला घर सुनसान। बिटिया के बाबा से पूछा न कैसन मड़वा के होला बिहान। बिटिया के बाबा से पूछा न कैसन मड़वा के होला बिहान। एक मेरा गीत बहुत प्रचलित है और लोग कहते हैं कि वो तुम्हारी सिग्नेचर पोएम है। जो कुछ भी है, महज 8 पंक्तियां हैं। मोह, हम आप सब कोई भी उससे अलग नहीं, सब मोह के बंधन में बंधे हैं, सब प्रबुद्ध लोग हैं, इसलिए उसके बारे में कुछ नहीं कहा। सीधे आप गीत सुनिए। बदरा बरसें त बरसें सिवनवा अंगनवा न भीजे हो। बदरा बरसें त बरसें सिवनवा अंगनवा न भीजे हो। और बरसे भीजे त भीजे अंगनवा टंगनवा न भीजे हो। बरसे भीजे त भीजे अंगनवा टंगनवा न भीजे हो। बरसे भीजे त भीजे टंगनवा पिंजरवा न भीजे हो। बरसे भीजे त भीजे टंगनवा पिंजरवा न भीजे, पिंजरवा न भीजे हो। और चाहे भीजे त भीजे पिंजरवा सुगनवा न भीजे हो। चाहे भीजे त भीजे पिंजरवा सुगनवा न भीजे हो। और आखिरी 4 पंक्तियाँ एकदम अपने में सिमट कर सुने कि बोलिया रही रही बोले सुगनवा मयनवा न भीजे हो। बोलिया रही रही बोले सुगनवा मयनवा न भीजे हो। मोरी मयना के मोहिया सयान परनवा न भीजे हो। मोरी मयना के मोहिया सयान परनवा न भीजे हो। और अंतिम 2 क्लाइमेक्स कि बसे जहाँ असरवा के ज्योति नयनवा न भीजे हो। बसे जहाँ असरवा के ज्योति नयनवा न भीजे, नयनवा न भीजे हो। और चाहे भीजे त भीजे नयनवा सपनवा न भीजे हो। चाहे भीजे त भीजे नयनवा सपनवा न भीजे हो। सपनवा न भीजे हो। सपनवा न भीजे हो। और एक चीज़ और, एक गीत और सुनाएगी जो माँ, वहाँ कोई माँ कहता है, अम्मा कहता है, कोई मम्मी कहता है। मेरा जन्म गांव में हुआ, अपनी बोली मुँह की तो मन माई खल जाए। और माई में जौन मिठास बा, और माई हो नहीं माई री, क्या कितना लगाओ, क्या कुछ है। इसको जिन लोगों ने महसूस किया है वही उसको जानेंगे। जिन लोगों ने वो जीवन नहीं जिया है, उस वातावरण में जो नहीं पले हैं, शायद उनके जहन में बात न उतरे। लेकिन गीत तो सुन लीजिए।
माई अस केहू नाही, माई माई होले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। माई अखियन में सुख कै ओहाई बोले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। छाह अचरा के दूधहर कटोरा नियर। छाह अचरा के दूधहर कटोरा नियर। नीक कुछहु न माई के कोरा नियर। नीक कुछहु न माई के कोरा नियर। मीठ ओसे न कौनो मिठाई बोले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। ओकरे ममता मतिन कौनो ममता न बा। ओकरे ममता मतिन कौनो ममता न बा। ओकरे ममता मतिन कौनो ममता न बा। जग में ओकर कतौ कौनो समता न बा। जग में ओकर कतौ कौनो समता न बा। उस नेहिया के शीतल जुन्हाई बोले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। और आखिरी चरण कृष्ण है। चाहे हलरत अगम सुख कै सागर रहे। चाहे हलरत अगम सुख कै सागर रहे। या कि घेरले विपतियन के बादर रहे। या कि घेरले विपतियन के बादर रहे। नाही संतति बंधेऊ पराई बोले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। माई अखियन में सुख कै ओहाई बोले। माई अस केहू नाही, माई माई बोले। एक क्रम में एक गीत और हम सुनावल चाहते हैं आप सबके वास्ते। बहुत चर्चा है वो गीत के दूसरे ढंग से। एक सज्जन एक एक अपने फिल्म में डाल देने और बिना हमारे अनुमति के बिना हमसे पूछ लिए आप नाम डाल देने। ऊपर उन्हें पुरस्कार मिलल। ऊपर फिर बहुत चर्चा भई लेकिन वो माने के तैयार नहीं। फिर एक वीडियो वायरल करने की वो फलाने का गीत हो तो फलाने का गीत हो तो वो अपने नाम कह देला। बहरहाल फिल्म में तो लोग बड़े लोग हुआ उनको कहने कि हम अच्छा वो बहुत बड़ा हुआ, बहुत बड़ा है। देखो कि हमने 5000 गीतें लिखे हैं। हम कहीं तो वो गीतें लिखते हैं इसलिए बड़े हैं भाई। तो सुने छोड़ दें जहाँ। ये गीत सन 1962 में चीन का युद्ध भयल है उस समय लिखल गया। देश के नारी वर्ग से उनकर प्रिय वस्तु देश के सुरक्षा के वास्ते, देश के वास्ते मांगल गई। बहिनी हो वीरनवा दे द, बहिनी हो वीरनवा दे द, मैया हो ललनवा दे द। बहिनी हो वीरनवा दे द, मैया हो ललनवा दे द। देशवा के करनवा अपने सोनवा के गहनवा दे द। बहिनी हो वीरनवा दे द। बहुआ हो चिन्हनिया दे द। बहू माँ से बेटा, बहन से भाई और बहू से उसका पति। बहुआ हो चिन्हनिया दे द। बहुआ हो चिन्हनिया दे द। जिंदगी के कहानिया दे द। पनिया बचावे खातिर अपने परनिया दे द। पनिया बचावे खातिर अपने परनिया दे द।
पनिया बचावे खातिर अपने परनिया देवे, सुघर सपनवा बदे मंगिया के निसनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे, मैया हो ललनवा दे दे, दिसवा के करनवा अपने सुनवा के गहनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे, मोहिया के रसरिया दे दे, अखिया के पुतरिया दे दे, मोहिया के रसरिया दे दे, अखिया के पुतरिया दे दे, बैरिन अनरिया आवे टहकी अजोरिया दे दे, इतने बा मंगनवा कई के कठिन परनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे, मैया हो ललनवा दे दे, दिसवा के करनवा अपने सुनवा के गहनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे, आइल समैया दे दे, सगरी कमैया दे दे, नैया भंवर में पड़ी चतुर खेवैया दे दे, नैया भंवर में पड़ी चतुर खेवैया दे दे, असरा के दियनवा बरले जोगिया नयनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे, मैया हो ललनवा दे दे, दिसवा के करनवा अपने सुनवा के गहनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे, बहिनी हो बीरनवा दे दे। और मैंने जो कहा कि संस्कार गीत लिखे तो उसमें सोहर भी है और भी है, मैं आपको एक लोरी गीत सुना। लोरी बच्चों को सोने के लिए, सुलाने के लिए लोरियाँ गाई जाती थी। अलग अलग ढंग से माँ बच्चों को थपकी दे के सुलाती है, लोरी गाती है, बच्चे सो जाते हैं। और ये प्रैक्टिकल मैंने करके देखा, क्या बात है, क्यों बच्चे, लोरी की धुन इस ढंग से होती है, उसकी गति इस ढंग की होती है, अपने आप जैसे नींद आने लगती है। अंगना में पलना, सुने, आंगन में पालना डालकर माँ झुला रही है, रस्सी खींच रही है, जाते हुए कोई पथिक देख लेता है, उसकी दृष्टि पड़ जाती है, वो कहता है, मुग्ध हो जाता है उस पर कि अंगना में पलना, पलनवा में डोरी, अंगना में पलना, पलनवा में डोरी, ललना झुलावे धना, गाई गाई लोरी, अंगना में पलना। अब लोरी गा क्या रही है वो, हमरे परान झूले पलना हो, मोरे अंगने में पलना, किलक किलक उठे ललना हो, मोरे अंगने में पलना। ये दृश्य वो देखता है, किलक किलक उठे ललना हो, मोरे अंगने में पलना, निरखे नयनवा मगन लड़कोरी, ललना झुलावे धना, गाई गाई लोरी, अंगना में पलना। उसे सुलाने का उपक्रम करती है, अंगना में पलना, सो जा भैया सो जा, राजा बेटा हो जा, सो जा भैया सो जा, राजा बेटा हो जा, परी लुकैली कौनी ओरी, परी लुकैली कौनी ओरी, उन्हें तनी खो जा, सो जा भैया सो जा, राजा बेटा हो जा, ममता मयरिया के बाटे न थोरी, ललना झुलावे धना, गाई गाई लोरी, अंगना में पलना।
बच्चे को नींद आने लगती है, सोने लगता है। माँ देख रही है, फिर सोचती है कि मेरा बेटा और बड़ा होगा, इसे पढ़ाऊँगी, और बड़ा होगा, इसकी शादी करूँगी, बहू आएगी, ये कमाएगा। तमाम सारी बातें, एक शब्द आता है सपना। तमाम सपने उसके दिमाग में आ रहे हैं। अंगना में पलना, धीरे धीरे निदिया अखियाँ में बस जाए, धीरे धीरे निदिया अखियाँ में बस जाए। ओढ़ले पलकिया पुतरिया चढ़ाए, ओढ़ले पलकिया पुतरिया चढ़ाए, धीरे धीरे निदिया अखियाँ में बस जाए। सपना रहे मोरे हियरे समाए, सपना रहे मोरे हियरे समाए, धीरे धीरे निदिया अखियाँ में बस जाए, धीरे धीरे निदिया अखियाँ में बस जाए। ममता निगार बनी अखियाँ चकोरी, ललना झुलावे धना गाई गाई लोरी, अंगना में पलना, अंगना में पलना। और समापन के पहले मैं एक ऐसा गीत सुना देना चाहता हूँ जिसमें एक ही गीत में कई धुनें, आपको कई गीत का आनंद मिले। और वह 12 मासा, 12 महीने का वर्णन है। सामान्य रूप से 12 मासा जो मिले हैं उसमें हर महीने का नाम लेकर आषाढ़ मई सावन मई किसी महीने का नाम नहीं है। आषाढ़ से बात शुरू होती है, जेठ तक आती है। पूरे वर्ष की यात्रा है। इसमें रिदम बदलते हैं, लेकिन वो 3 चरण हैं। एक चरण, दूसरे चरण में रिदम बदल जाता है, तीसरे में हर महीने का रिदम बदलता है, लेकिन टेक वाली पंक्ति अपने स्थाई पर आ जाती है। सुने, ध्यान है। 12 मासा, 12 महीने का वर्णन है। आषाढ़ से बात शुरू होती है, जेठ तक आती है। 4 महीने का वर्णन है। शुरू होता है आषाढ़ से। बादर गरजे बिजुरी चमके, झमझम बरसे पानी, बादर गरजे बिजुरी चमके, झमझम बरसे पानी, सबके सुख के सपन सजोवत भीजे धरती रानी, पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा, पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। झरना कजरी गावे, नदिया मेघ मल्हार सुनावे, झरना कजरी गावे, नदिया मेघ मल्हार सुनावे, चले बयार पटेंग लगावत, झलुआ खूब झुलावे, गावे झूम झूम कितना बखानी मितवा, गावे झूम झूम कितना बखानी मितवा। उस समय धुन क्या चलती है कि गावे झूम झूम कितना बखानी मितवा, पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। सावन से भादों ना दुब्बर, जाने सारी दुनिया, अब बुनिया मारे बान करे जा छुएले ढुनमुनिया। ढुनमुनिया एक कजरी की धुन है कि फुलवा फूले लाहो गुलबवा, भंवरा रहे लालो भाई। तो ये है कि बुनिया मारे बान करे जा छुएले ढुनमुनिया, मुनिया लागे लागल कितनी सयानी मितवा, पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। एक मान्यता हमारे यहाँ है कि हथिया नक्षत्र जाते जाते गए बरस जाए तो दोनों फसलें बढ़िया होती हैं।
तहथिया बरसे जात जात जीव जूड़ हो ये भरी आशा। दुनो हाथे लड्डू झोंके कोने धैल बतासा। झांसा कैसे दई कई के आना कानी मितवा। पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। एक क्षण इसका हुआ 4 महीने का। इसकी बाद अगले 4 में पूरा रिदम बदल जाता है। सुने कि पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। लांबी लांबी केसिया से अंगना बहारें संवारी के धरें। ओ संवारी के धरें लिपि पोती जगमग दियना बारी के धरें। लिपि पोती जगमग दियना बारी के धरें। छोटहन दिनवा में बड़हन कमवा करावे जिंदगी। ओ करावे जिंदगी। अगहन का दिन सबसे छोटा होता है और गृहस्थी में सबसे ज़्यादा काम कटाई मड़ाई बुआई सारा कुछ उसी में। तो छोटहन दिनवा में बड़हन कमवा करावे जिंदगी। जैसे अंगूरी पर सबके नचावे जिंदगी। घमवा दुलार करे सबही के नहके सतावे रतिया। कमरी से लेके कथरी ओढ़ावे रतिया। कमरी से लेके कथरी ओढ़ावे रतिया। और खेत खलिहान से खाली हो जाते हैं लोग। तो यहाँ पूर्वांचल का जो है कल्चर, यहाँ की संस्कृति है, क्या उसका क्या करते हैं लोग। देखिए कि खलिहर होई प्रयाग पयान करेला लोगवा। तिरबेनी नहाए चलेला लोगवा। तिरबेनी नहाए चलेला लोगवा। पतराइल सर्दी तब ताल बजावे ताता थैया। ठन के ढोल मजीरा नाचत आवे ले फगुनैया। संझा लागे लागल कितनी सुहानी मितवा। पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। और फिर शेष 4 महीने फागुन चैत बैसाख जेठ इसमें हर महीने का पूरा रिदम बदलता है। क्या होता है गांव में। कुलुवाड़े कराहा बद कैला। गन्ने की पेराई होती है, गुड़ बनता है, तो कढ़ाई में जो रस खोलता है। कुलुवाड़े कराहा बद कैला। और उसमें धुन क्या चलती है वहाँ। कुलुवाड़े कराहा बद कैला माने नाही मनवा बह कैला। अमरैया सिंगार रचावले न कई सर बौला सह कैला माने नाही मनवा बह कैला। टप टप महुआ चुए गुजरिया भी नहीं चलेनी। महा के मन छुए गुजरिया बीने चलेनी। उड़ी उड़ी जानी चिड़ैया सिवाने पहुना तिरतिया बितावे खरिहाने भोरहिया तन टोए गुजरिया बीने चलेनी। और सबसे ज़्यादा जो लू चलती है पछुआ हवा के साथ। बोवे इतनी तापन दोपहरिया होना। धूर खौलेली उठली भुभुरिया होना। आगी बरसेले पछिमा बयरिया होना। लागे थमी गईली चलती डहरिया होना। लागे थमी गईली चलते डहरिया होना। ताल पता ले गईले कुआना आटे नाही डोरी। नदिया बूढ़ गईल रेती में कति कपिया सब बटोरी। छोरा छोरी में डहरिया हैरानी मितवा। छोरा छोरी में डहरिया हैरानी मितवा। तोरी मोरी में उमरिया उरानी मितवा। पानी लिखे जिन गानी के कहानी मितवा। और अंत में बैन फकीरा
एक फ़कीर है, उसकी वाणी सुन लीजिए। हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले। क्या बोले कि जग में वो प्राणी बड़ भागी, जे जाने पर जन की पीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले। आपन आन भेद ना जाने, आपन आन भेद ना जाने, सब ही के अपने असमान। ओकरी खातिर अंतर नाही, माटी सोना चानी हीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले। और चमत्कार देखिए कि खींच देत पानी पर रेखा, खींच देत पानी पर रेखा, भैया देख सकाते देखा। दृश्य हो तो देखिए, खींच देत पानी पर रेखा, भैया देख सकाते देखा। इतने नहीं, मुट्ठी में बयार बान्हेला, तो चीर सकाते चीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले। घोर अघोर शोर से हटके, पीछे ताके नाही पलट के, मगन रहे अपने में हरदम, कबहू मीरा कबहू कबीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले। तज के सब बंधन सुख माया, साधि साधि कई निर्मल काया, झंखे ओ करी मस्ती आगे, वैभव रतनन भरल जखीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले बैन फ़कीरा, हंसी हंसी बोले। और इसी के साथ मैं अपने सभी सुधी श्रोताओं को एक बार फिर से प्रणाम करता हूँ। बहुत आप लोगों ने चैन से मुझे सुन लिया, बड़ी कृपा की आपने। और चलते चलते एक बात की, आज मैं सामने हूँ, आज मैं सामने हूँ, मुझको देख लो यारो। एक दिन आएगा जब दूर चला जाऊँगा, भूलना चाह कर भी भूल न पाओगे मुझे, टीसता दर्द हूँ मैं याद बहुत आऊँगा, टीसता दर्द हूँ मैं याद बहुत आऊँगा। नमस्कार।